नमस्कार दोस्तों। कहीं आपने सड़क किनारे, झाड़ियों में, रोड पे चलते हुए, नदी किनारे, कहीं भी आपने पीली फूली वाली झाड़ियों को देखा है? ये देखो, हमारी सड़क के किनारे है। ये देखो सड़क, और ये सड़क का किनारा है। लोग इसे देख के भी अनदेखा कर देते हैं, पर ये हमारे लिए बहुत गुणकारी है। लेके आँखों के अंधेपन से और चर्म रोग तक। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं सत्यानाशी। ये सत्यानाशी का पौधा है भाई, देख लीजिए। भाई इसका रस तिक्त यानी ये कड़वा होता है, जो हमारे लिए बहुत गुणकारी है। ये वात, कफ, पित्त, ज्वर, बुखार, चर्म रोग, सूजन और पथरी जैसे रोगों में लाभदायक है। इसका दूध, ये देखो भाई, जो इसमें से दूध निकलता है पत्तों से, पीला होता है। अब आँखों के लिए बहुत अच्छा होता है। जो इसमें घी में मिला के आँखों में डाला जाए तो आँखों के जाला बहुत जल्दी हट जाता है। इसके बीज, ये देखो बीज आएंगे इसमें, बहुत गुणकारी होते हैं। नीम पत्ते, अतिसार, इन सब में मिला के यूज किया जाता है। लेप बनाया जाता है, जिससे चर्म रोग में बहुत काम आता है। फोड़े फुंसी, उनमें भी जो कीड़े पड़ने वाली जगह हो, घाव हो, उनमें भी ये बहुत अच्छा काम आता है भाई। इसके बीज, ये देखो बीज, छोटे छोटे बीज है, जब पक जाएंगे तो काले हो जाएंगे। इसके बीज उल्टी करवाने वाले, दम्मे को दूर भगाने वाले, बहुत सी चीज़ों में काम आते हैं भाई। ये खांसी, दम्मा, कफ, इसमें बहुत अच्छा काम करती है। इसके पत्तों का रस निकाल के 1 गिलास दूध में मिला के रोज़ पिया जाए तो रक्त दोष, गाढ़ापन, ये सब दूर हो जाता है भाई। और भाई दूध में मिला के पीने से पीलिया, खून की कमी, ये भी दूर हो जाती है भाई इससे। ये सत्यानाशी का पौधा ऐसा है भाई। ये इसके बीज है भाई सत्यानाशी के। ज़्यादातर आप इसकी पत्तों और बीजों का प्रयोग करें, इसकी जड़ से ना उखाड़े इसे, क्योंकि इससे वनस्पति जड़ से ख़त्म हो जाती है। भाई हमारी दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक कीजिए, पेज को फॉलो कीजिए। यूट्यूब पे देख रहे हैं सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन का बटन दबाइए। धन्यवाद।